हेलो दोस्तों। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर 5 द हैप्पी प्रिंस। हाई अबव द सिटी ऑन अ टॉल कॉलम स्टूड द स्टैचू ऑफ द हैप्पी प्रिंस। एक शहर के ऊपर ऊंची खड़ी हुई थी हैप्पी प्रिंस की मूर्ति। ही वॉज गिल्डेड ऑल ओवर विथ थिन लीव्स ऑफ फाइन गोल्ड फॉर आइज। ही हैड टू ब्राइट sapphires and a large red ruby glowed on his sword stilt. सुंदर प्रतिमा में नीलम की आंखें थी जो ठीक सोने की पतली पत्तियों से ढकी हुई थी और उनकी तलवार के मुठ पर एक बड़ा मणिक था। वन नाइट देयर फ्लू ओवर द सिटी अ लिटिल swallow. एक रात एक निगल पक्षी वहां से गुजरा। His friends had gone away to Egypt 6 weeks before, but he stayed behind. Then he decided to go to Egypt too. वह निगल पक्षी के मित्र वह निगल पक्षी के दोस्त इजिप्ट के लिए 6 हफ्ते पहले ही निकल गए थे, पर वह पीछे रुका रहा और फिर उसने भी सोचा कि क्यों ना मैं भी चल जाऊं, तो वो भी इजिप्ट के लिए निकल गया। ऑल डे लॉन्ग ही फ्लू एंड एट नाइट टाइम ही अराइव्ड एट द सिटी. वह पूरे दिन उड़ता रहा और रात में सिटी पर पहुंचा। वेयर शैल आई पुट अप, ही सेड. आई होप द टाउन हैज मेड प्रिपरेशंस. निगल पक्षी ने कहा कि मैं कहाँ रुकूं? इस इस शहर ने मेरे आने के लिए कोई प्रिपरेशंस करे कि नहीं करे, कुछ प्रबंध करे या नहीं करे। Then he saw the statue on the tall column. तभी उसे वो बड़ी सी मूर्ति दिखी। I will put up there, he cried. It is a fine position with plenty of fresh air. उसने उसी मूर्ति के नीचे रुकने का निर्णय लिया और कहता है कि इससे अच्छी जगह रुकने की हो कहाँ सकती है जहाँ इतनी फ्रेश एयर हो, खुली हवा हो। सो ही अलाइंड जस्ट बिटवीन द फीट ऑफ द हैप्पी प्रिंस. तो वह हैप्पी प्रिंस की मूर्ति के पैरों के बीच में ही सो गया, रुक गया. आई हैव अ गोल्डन बेडरूम, ही सेड सॉफ्टली टू हिमसेल्फ एज ही लुक्ड अराउंड एंड ही प्रिपेयर्ड टू गो टू स्लीप. उसने कहा कि मेरा बेडरूम, मेरा बिस्तर सोने का है. बट जैसे ही वो सोने जा रहा था तभी A large drop of water fell on him. मतलब वह सोने जा रहा था और तभी उसके ऊपर एक पानी की बहुत बड़ी बूंद गिरी. तो उसने कहा, What a curious thing, he cried. There is not a single cloud in the sky. The stars are quite clear and bright, and yet it is raining. वह कहता है कि आसमान में कोई बादल नहीं है, स्टार टिमटिमा रहे हैं, पूरा आसमान क्लियर है एंड फिर भी बारिश हो रही है. Then another drop fell. तभी एक और बूंद गिरती है. What is the use of the statue if it cannot keep the rain off? वह कहता है कि इतनी बड़ी मूर्ति होने का फायदा ही क्या जब अभी भी मुझे पानी से नहीं बचा सकता. I must look for a good chimney pot. मुझे अपने रहने के लिए एक अच्छा चिमनी पॉट ढूंढना पड़ेगा जहाँ मुझ पर बारिश ना हो. And he determined to fly away. तो उसने सोचा कि मैं उड़कर वहाँ चला जाता हूँ. But before he had opened his wings, a third drop fell, and he looked up and saw. What did he see? वह बस अपने पंख खोलकर उड़ने ही जा रहा था, तभी उसके ऊपर तीसरा पानी का बूंद गिरता है. तो वो ऊपर देखता है और कहता है कि ये क्या? The eyes of the happy prince were filled with tears, and tears were running down his golden cheeks. वह देखता है कि हैप्पी प्रिंस की आंखें आंसुओं से भरी हुई थी और वो आंसू उसके गोल्डन चीक से, सोने के गालों से सरकते हुए नीचे आ रहे थे, गिर रहे थे. His face was so beautiful in the moonlight that the little swallow was filled with pity. उसने देखा कि इस हैप्पी प्रिंस की मूर्ति का इतना सुंदर चेहरा है एंड तभी उसे रोता हुआ देखकर उसे उस पर दया आ गई. तभी वह कहता है हैप्पी प्रिंस से कि हु आर यू. उसने कहा कि कौन हो तुम. तब वो जवाब करता है, आई एम दी हैप्पी प्रिंस, मैं हैप्पी प्रिंस हूँ. फिर वो निगल पक्षी उससे पूछता है, वाई आर यू वीपिंग देन? यू हैव क्वाइट ड्रेंच्ड मी. उसने कहा कि तुम रो क्यों रहे हो, तुमने मुझे पूरा भिगा दिया. तभी हैप्पी प्रिंस कहता है, व्हेन आई वॉज अलाइव एंड हैड अ ह्यूमन हार्ट आई डिड नॉट नो वॉट टीयर्स वर, फॉर आई लिव्ड इन द पैलेस वेयर सॉरो इज नॉट अलाउड टू एंटर. हैप्पी प्रिंस कहता है कि जब वह जिंदा था और उसके पास एक इंसानी दिल था,
तब उसे पता ही नहीं था कि आंसू होते क्या है, क्योंकि वह एक ऐसे महल में रहता था जहाँ उसने कभी दुख को फील ही नहीं करा था, उसे कभी दुख का आभास ही नहीं हुआ था। माई courtiers called me the happy prince and happy indeed I was। मेरे दरबारी सब मुझे हैप्पी प्रिंस बुलाते थे एंड मैं तब बहुत खुश था। सब मुझे एक खुशहाल राजकुमार बुलाते थे और मैं बहुत खुश था। सो आई लिव्ड एंड सो आई डाइड। मैं खुशी से जिया एंड खुशी से मरा। एंड नाउ दैट आई एम डेड दे हैव सेट मी अप हियर सो हाई दैट आई कैन सी द अगलीनेस एंड द मिजरी ऑफ माई सिटी। वह कहता है कि अब जब मैं मर चुका हूँ तो इन लोगों ने मेरी ये प्रतिमा बनाई इतनी ऊंची, तो मुझे दिख रहा है इतनी ऊंचाई से मेरी जो सिटी है, मेरा जो शहर है, वो कितना गंदा है, कैसे लोगों से भरा हुआ है और कितनी दुखद चीज़ें हैं। एंड वह कहता है, दो माई हार्ट इज मेड ऑफ लीड येट आई कैन नॉट चूज बट वीप। वह कहता है कि मेरा दिल भले ही पत्थर का बना हुआ है, बट फिर भी मुझे रोना आ रहा है। फार अवे इन अ लिटिल स्ट्रीट देर इज़ अ पुअर हाउस। एक एक दूर गली में एक बहुत गरीब घर है। वन ऑफ द विंडोज इज ओपन एंड थ्रू इट आई कैन सी अ वुमन सीटेड एट अ टेबल। उस गरीब घर की खिड़की खुली हुई है, जहाँ से मैं देख पा रहा हूँ कि एक औरत अपनी टेबल पर बैठी हुई है। हर फेस इज थिन एंड worn and she has coarse red hands all pricked by the needle। उसने देखा कि वो जो औरत बैठी हुई है वह काफ़ी पतली है, उसके कपड़े फटे हुए हैं एंड उसके हाथ काफ़ी बुरी हालत में है, लाल है और चुभे और उनमें छेदे हो गए हैं सुई के कारण। शी इज़ एम्ब्रॉयडरिंग flowers on a satin gown for the loveliest of the queen's maids of honor to wear at the next court ball। वह देखता है कि वह औरत सुई धागे से एक बहुत चिकने कपड़े पर फूल पत्ती बना रही है क्वीन की मेड ऑफ ऑनर के लिए, जो रानी है उसकी सहेली के लिए, तो वह अपने नेक्स्ट कोर्ट बॉल यानी कि अपनी अगली पार्टी अपने कार्यक्रम में पहन सके। वह देखता है कि उसी कमरे में इन अ बेड इन द कॉर्नर ऑफ द रूम हर लिटिल बॉय इज लाइंग इल। उसी कमरे में एक बिस्तर पर उसी का बेटा बीमार पड़ा हुआ है। ही हैज़ फीवर एंड इज आस्किंग हिज मदर टू गिव हिम ऑरेंजेस। उसे बुखार है एंड वह अपनी मम्मी से ऑरेंजेस नारंगी या संतरा मांग रहा है। हिज मदर हैज़ नथिंग टू गिव हिम बट रिवर वाटर सो ही इज़ क्राइंग। उसकी माँ इतनी गरीब है कि उसके पास अपने बीमार बेटे को देने के लिए कुछ नहीं है, बस जो वहाँ से नदी बहती है उसका पानी है एंड वो बच्चा रोए जा रहा है। स्वॉलो स्वॉलो लिटिल स्वॉलो विल यू ब्रिंग हर द रूबी आउट ऑफ माई स्वॉर्ड्स हिल्ट माई फीट आर फास्टन टू दिस पेडेस्टल एंड आई कैन नॉट मूव। वह उस निगल पक्षी से कहता है कि क्या तुम मेरी तलवार में लगे रूबी यानी मणिक को उस गरीब के घर दे आओगे, क्योंकि मैं नहीं दे सकता, क्योंकि मैं एक मूर्ति हूँ, मैं यहाँ से हिल नहीं पाऊँगा, मैं जाकर नहीं दे पाऊँगा। निगल पक्षी कहता है, आई एम वेटेड फॉर इन इजिप्ट। उसके दोस्त उस पक्षी का वहाँ इजिप्ट में इंतज़ार कर रहे हैं। द प्रिंस asked the swallow to stay with him for one night and be his messenger। The boy is thirsty and the mother so sad, he said। वह राजकुमार उस निगल पक्षी से कहता है कि वह उसके साथ एक रात और रुक जाए और उसका मैसेंजर बन जाए, यानी उसका संदेश वाहक बन जाए, क्योंकि वह बच्चा बहुत बीमार है, बहुत प्यासा है एंड उसकी माँ बहुत दुखी है। I don't think I like boys, answered the swallow। I want to go to Egypt। वह निगल पक्षी कहता है कि मुझे लड़के ऐसे पसंद भी नहीं है, और मुझे इजिप्ट जाना है, वहाँ मेरे दोस्त मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। But the happy prince looked so sad that the little swallow was sorry। It is very cold here, but he agreed to stay with him for one night and be his messenger। वह निगल पक्षी निकलने वाला होता है, तभी वह देखता है कि वो जो हैप्पी प्रिंस है, जो राजकुमार है, वो बहुत दुखी है। तो
स्निगल पक्षी को उस पर दया आ जाती है एंड वह मान जाता है उसके साथ एक रात रुकने के लिए, उसका संदेशवाहक बनने के लिए। थैंक यू लिटिल स्वॉलो सेड द प्रिंस। वह राजकुमार उस निगल पक्षी को शुक्रिया कहता है। वह निगल पक्षी उस राजकुमार की तलवार में से वह बड़ा सा मणिक लेकर उड़ जाता है अपनी चोंच में रखकर। वह उस गरीब औरत के घर में पहुंचता है और वह देखता है कि जो बच्चा है वो काँप रहा है बुखार से। एंड द मदर हैड फॉलन asleep, शी वॉज सो टायर्ड। और उसकी माँ सो गई है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा थक चुकी थी। In he hopped and laid the great ruby on the table beside the woman's thimble. वह अंदर कूदा और उसने वह बड़ा सा मनिक टेबल पर रख दिया। Then he flew gently round the bed, fanning the boy's forehead with his wings. How cool I feel, said the boy. I must be getting better. And he sank into a delicious slumber. वह निगल पक्षी फिर उस कमरे का चक्कर लगाता हुआ उस बच्चे के सिर के पास जाकर अपने पंख से हवा करता है। तभी वह बच्चा कहता है कि मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है, क्या मेरी तबीयत अच्छी हो रही है, क्या मैं सुधर रहा हूँ? Then the swallow flew back to the happy prince and told him about what he had done. वह निगल पक्षी वापस उस हैप्पी प्रिंस के पास जाता है एंड उसे कहता है कि उसे बताता है कि उसने क्या करा है एंड कहता है कि मुझे बहुत अच्छा लगा ये कर कर। एंड द लिटिल swallow began to think and then fell asleep. थोड़ी देर में वह निगल पक्षी सोचते सोचते सो जाता है क्योंकि सोचने से उसे हमेशा से नींद आती थी। When day broke, he flew down to the river and had a bath. जैसे ही सवेरा हुआ वह नदी के पास गया और उसने वो नहाया। Today I go to Egypt, said the swallow. He was in high spirits at the prospect. He visited all the monuments and sat long time on the top of the church steeple. वह निगल पक्षी इजिप्ट जाकर अपने दोस्तों से मिलने के लिए इतना खुश होता है, अपने दोस्तों से मिलने के लिए इतना उतावला होता है कि वह वहाँ के सभी मॉन्यूमेंट्स, सभी स्मारकों का दौरा करके आ चुका होता है। When the moon rose, he flew back to the happy prince. Have you any commissions for Egypt? He cried. I am just starting. चंद्रोदय के समय वह राजकुमार के पास जाता है और घोषणा करता है कि वह मिस्र के लिए रवाना हो रहा है। Swallow, swallow, little swallow, said the prince. Far away across the city I see a young man in a garret. और हैप्पी प्रिंस कहता है, Swallow, swallow, little swallow, said the prince. Will you stay with me one night longer? तभी वह पक्षी कहता है कि मेरे दोस्त मेरा इजिप्ट में इंतज़ार कर रहे हैं। एंड वह बताता है कि दूर एक निगल जाने वाले को वह एक युवक को एक कागज़ में देखता है। He is leaning over a desk covered with papers and in the glass by his side there is a bunch of withered violets. वह आदमी अपनी कागज़ से ढकी टेबल पर झुका हुआ रहता है। उसकी मेज़ के कांच में मुरझाए हुए फूलों का एक गुच्छा रहता है। His hair is brown and crisp and his lips are red as a pomegranate. And he has a large and dreamy pair of eyes. वह कहता है कि उसके बाल भूरे रंग के हैं, वह काफ़ी कड़क है एंड उसकी जो होठ है वो काफ़ी लाल है, एक अनार की तरह, और उसके पास उसकी बड़ी बड़ी आँखें हैं। He is trying to finish a play for the director of the theatre, but he is too cold to write anymore. There is no fire in the grate, and hunger has made him faint. वह आदमी थिएटर के निर्देशक के लिए एक नाटक लिखना पूरा करने को कोशिश कर रहा है, लेकिन वहाँ बहुत ठंड है एंड गर्म करने के लिए कुछ नहीं, एंड साथ ही वह बहुत भूखा है। I will wait with you one night longer, said the swallow, who really had a good heart. He asked if he should take another ruby to the young playwright. तभी
जब राजकुमार उसे ये सारी चीज़ें बताता है तब वह निगल पक्षी कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हारे साथ एक और रात रुक लूँगा, एक और रात रह लूँगा, तुम्हारा तुम्हारा मैसेंजर। वह कहता है कि क्या मैं इसे भी एक मणिक दे आऊँ? अलास, आई हैव नो रूबी नाउ, सेड द प्रिंस। वह राजकुमार उससे कहता है कि मेरे पास अब कोई मणिक नहीं बचा, जो आखिरी मणिक था वो हमने उस गरीब औरत को दे दिया। My eyes are all that I have left. They are made of rare sapphires which were brought out of India 1,000 years ago. राजकुमार निगल को बताता है कि अब उसके पास और रूबी नहीं बचे हैं, उसके पास सिर्फ दो जो आँखों में नीलम लगे हुए हैं, सफ़ायर्स लगे हुए हैं, उनमें से एक वो उस आदमी तक ले जाए और उसे दे दे। He will sell it to the jeweler and buy firewood and finish his play. राजकुमार कहता है कि यह नीलम वो बेचकर पैसे कमा सकता है और उसी से खुद को गर्म रखने के लिए कुछ जलाऊ लकड़ी खरीद सकता है एंड अपना प्ले पूरा लिखकर ख़त्म कर सकता है। Dear Prince, said the swallow, I cannot do that, and he began to weep. वह निगल पक्षी कहता है कि मेरे राजकुमार, मैं आपके साथ ऐसा नहीं कर सकता, मुझे आपकी आँख फोड़नी पड़ेगी वह नीलम के लिए, और रोने लग जाता है। तभी swallow swallow little swallow said the prince, do as I command you. वह राजकुमार कहता है कि मेरे मित्र निगल पक्षी, प्लीज़ आपको ये करना ही पड़ेगा, मैं आपको ये आदेश देता हूँ। So the swallow plucked out the prince's eyes and he flew away to the young man's garret. वह निगल पक्षी नीलम लेकर आदमी के घर के लिए रवाना हो जाता है। It was easy enough to get in as there was a hole in the roof. वह निगल पक्षी कहता है कि मुझे बहुत आसानी हुई अंदर आने में, क्योंकि उसकी छत में एक छेदा था, उसकी छत टूटी हुई थी। The young man had his head buried in his hands, so he did not hear the flutter of the bird's wings, and when he looked up, he found the beautiful sapphire lying on the withered violets. आदमी अपने हाथों में अपने सिर के साथ आराम कर रहा है और पक्षी नहीं सुन रहा है, उसे पक्षी के पंखों की आवाज़ नहीं आ रही है। एंड तभी जब वह आदमी ऊपर देखता है तो वह यह देखता है कि उन मुरझाए हुए वायलेट्स, वो मुरझाए हुए फूलों पर एक नीलम रखा हुआ है। I am beginning to be appreciated, he cried. This is from some great admirer. Now I can finish my play. वह सोचता है कि कुछ प्रशंसक उसके लिए यह नीलम छोड़ गए हैं और वह खुशी से अब अपना नाटक लिखना समाप्त कर सकता है। The next day, the swallow flew down to the harbor. He sat on the mast of a large vessel and watched the sailors working. I am going to Egypt, cried the swallow, but nobody minded. And when the moon rose, he flew back to the happy prince. अगले दिन वह निगल पक्षी समंदर के किनारे बैठता है और सोचता है इजिप्ट जाने का। एंड तभी जैसे ही चंद्रोदय होता है वह वापस हैप्पी प्रिंस के पास जाता है। आई हैव कम टू बिड यू गुड बाय। वह हैप्पी प्रिंस को, वह राजकुमार को अलविदा कहने आया है। तभी swallow swallow little swallow said the prince, will you not stay with me one night longer? अगली रात राजकुमार फिर से निगल से कहते हैं कि क्या तुम मेरे साथ एक और रात रुकोगे? It is winter, answered the swallow, and the snow will soon be here. In Egypt, the sun is warm on green palm trees, and the crocodiles lie in the mud and look lazily about them. वह निगल पक्षी कहता है कि जल्द ही बर्फ पड़ने वाली है और उसे इजिप्ट जाना है जहाँ मौसम गर्म रहता है। तभी in the square below, said the happy prince, there stands a little match girl. She has let her matches fall in the gutter and they all are spoiled.
राजकुमार बताते हैं कि नीचे के वर्ग में एक छोटी बच्ची है जो माचिस बेच रही है एंड उसकी सारी माचिस के डब्बे एक गटर में गिर गए हैं एंड वह सभी खराब हो गए हैं. Her father will beat her if she does not bring her some money and she is crying. वो बताता है कि उसके पापा उसे खूब मारेंगे, खूब डांट लगाएंगे अगर वह घर पर पैसों के साथ नहीं पहुंचती है, तो इसीलिए वह रोना शुरू कर देती है. She has no shoes or stockings and her little head is bare. Pluck out my other eye and give it to her and her father will not beat her. वह लड़की के पास कोई जूते नहीं है, उसके सर पर कुछ नहीं है. तभी राजकुमार कहते हैं प्लक आउट माई अदर आई, मतलब जो मेरी दूसरी आँख है उसमें जो एक और नीलम है वह निकाल कर उसे दे दो, तो वह जब घर जाएगी तब उसके पिता उसे नहीं मारेंगे. I will stay with you one night longer, said the swallow, but I cannot pluck out your eye. You would be quite blind then. वह निगल पक्षी कहता है कि मैं तुम्हारे साथ एक और रात रुकने के लिए तैयार हूँ, बट मैं तुम्हारी एक और आँख में से वही नीलम नहीं निकाल सकता, क्योंकि फिर तुम अंधे हो जाओगे, तुम्हें कुछ दिखाई नहीं देगा. Swallow, swallow, little swallow, said the prince, do as I command you. वह राजकुमार उसे कहते हैं कि प्लीज़ जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो. So he plucked out the prince's other eye and darted down with it. He swooped past the match girl and slipped the jewel into the palm of her hand. वह निगल पक्षी वह राजकुमार की आंख में से नीलम निकालकर उस लड़की के पास ले जाते हैं एंड उसके हाथ में उसे रख देते हैं. What a lovely bit of glass, cried the little girl, and she ran home laughing. लड़की बहुत खुश होती है और कहती है कि यह कितना सुंदर है, और वो खुश होकर घर चली जाती है. Then the swallow came back to the prince. You are blind now, he said, so I will stay with you always. वह निगल पक्षी राजकुमार से कहता है कि अब तो तुम अंधे हो गए हो, तो मैं तुम्हारे साथ हमेशा के लिए रुकने के लिए तैयार हूँ. No, little swallow, said the poor prince, you must go away to Egypt. राजकुमार कहता है कि नहीं निगल पक्षी, तुम्हें मेरे साथ रुकने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें इजिप्ट जाना चाहिए. No, I will stay with you always, said the swallow, and he slept at the prince's feet. वह निगल पक्षी उसे कहता है कि नहीं, मैं तुम्हारे साथ ही रहूँगा जिंदगी भर, एंड वह उन राजकुमार के पैरों के पास ही सो जाता है. All the next day he sat on the prince's shoulder and told him stories of what he had seen in strange lands. अगले दिन वह पक्षी राजकुमार के कंधे पर बैठकर उसे सब वो कहानियां बताता है जो उसने कई जगहों पर देखी है. Dear little swallow, said the prince, you tell me of marvelous things, but more marvelous than anything is the suffering of men and women. There is no mystery so great as misery. Fly over my city, little swallow, and tell me what you see there. वह राजकुमार उससे कहते हैं कि मेरे दोस्त निगल, तुम मुझे इतनी रोमांचक चीज़ें बताते हो, बट असली बात तो यह है कि सभी बहुत दुखी हैं. वह उस निगल पक्षी को आदेश देते हैं कि वह उनके शहर के ऊपर उड़े और सब कुछ देखे एंड उन्हें आकर बताए. So the swallow flew over the great city and saw the rich making merry in their beautiful houses while the beggars were sitting at the gates. जैसा उस निगल पक्षी को आदेश दिया जाता है, वह वैसे ही शहर का एक चक्कर लगाता है एंड वह देखता है कि अमीर होता जा रहा है और वह अपने घर में खुश है. एंड तभी दूसरी जगह जो गरीब है वह सड़कों पर है और काफ़ी पीड़ित है. He flew into the dark lanes and saw the white faces of starving children
looking out listlessly at the black streets. Under the archway of a bridge, two little boys were lying in each other's arms to try and keep themselves warm. निगल पक्षी बताता है, एक पुल के मेहराब के नीचे वहाँ दो छोटे लड़के हैं जो एक दूसरे को गर्म रखने के लिए आलिंगन में पड़े हुए हैं, यानी एक साथ लेटे हुए हैं ताकि वह गर्म रहे. How hungry we are, they said. You must not lie here, shouted the watchman, and they wandered out into the rain. वह दोनों लड़के बहुत भूखे हैं. तभी चौकीदार आता है और उन्हें चिल्लाता है कि तुम्हें यहाँ नहीं रहना चाहिए, तुम्हें यहाँ नहीं सोना चाहिए. एंड तभी वह दोनों बच्चे बाहर बारिश में निकल जाते हैं. Then he flew back and told the prince what he had seen. I am covered with fine gold, said the prince. You must take it off leaf by leaf and give it to the poor. The living always think that gold can make them happy. वह निगल पक्षी जैसे राजकुमार को आकर ये सारी चीज़ें बताता है, तो राजकुमार उससे कहता है कि वह उस राजकुमार की सोने के पत्ते एक एक कर निकाले एंड वह गरीबों को जाकर दे दे. Leaf after leaf of fine gold the swallow picked off till the happy prince looked quite dull and grey. Leaf after leaf of the fine gold he brought to the poor, and the children's faces grew rosier and they laughed and played in the street. We have bread now, they cried. वह निगल पक्षी एक एक कर सोने की पत्तियां निकालता है राजकुमार से, जब तक राजकुमार सुस्त और फीका दिखने लगता है. हालांकि यह गरीबों में बांटकर बच्चे खुश होते हैं एंड कहते हैं कि अब हमें खाना मिला है. Then the snow came, and after the snow came the frost. The streets looked as if they were made of silver. Everybody went about in furs, and the little boys wore scarlet caps and skated on the ice. फिर बर्फ पड़ने लगती है एंड बर्फ के बाद ठंड आ जाती है. सभी बच्चे अपने गर्म कपड़े पहनकर बाहर निकलते हैं, वह बर्फ के साथ खेलते हैं. The poor little swallow grew colder and colder, but he would not leave the prince. He loved him too well. He picked up crumbs outside the baker's door when the baker was not looking and tried to keep himself warm by flapping his wings. हालांकि निगल को ठंडा लगता है, पर वह राजकुमार को नहीं छोड़ता क्योंकि वह उससे बहुत प्यार करने लगता है. उन्हें राजकुमार बहुत पसंद आते हैं क्योंकि वह बहुत अच्छे रहते हैं और सबकी मदद करते हैं राजकुमार. वह निगल पक्षी खुद का पेट भरने के लिए दुकान के बाहर पड़े छोटे छोटे टुकड़े खाने के उठाकर खुद खाता रहता है और खुद को गर्म रखने के लिए अपने पंखों को बार बार फड़फड़ाता रहता है. But at last he knew that he was going to die. He had just enough strength to fly up to the prince's shoulder once more. Goodbye, dear prince, he murmured. Will you let me kiss your hand? आखिरकार उसे पता चलता है कि वह जल्द ही मर जाएगा और वह निगल पक्षी के पास सिर्फ इतनी ताकत है कि वह राजकुमार के कंधे पर जाकर बोलता है, गुड बाय, कह दे, अलविदा मेरे दोस्त, अलविदा मेरे राजकुमार. वह निगल पक्षी उन्हें कहता है कि क्या मैं आपके हाथ को चूम सकता हूँ. तभी राजकुमार कहते हैं, I am glad that you are going to Egypt at last, little swallow. You have stayed too long here, but you must kiss me on the lips, for I love you. राजकुमार कहते हैं कि मैं बहुत खुश हूँ कि तुम अब इजिप्ट जा रहे हो. तुमने मेरे लिए बहुत कुछ करा है. मेरे कहने पर तुम मेरे साथ रुके एंड इसीलिए तुम्हें मेरे हाथ के बजाय मेरे होठों पर चूमना चाहिए क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ एंड तुम बहुत अच्छे हो. It is not to Egypt that I am going, said the swallow. I am going to the house of Death. Death is the brother of sleep, is he not? वह निगल पक्षी राजकुमार को बताता है कि मैं इजिप्ट नहीं जा रहा हूँ, मैं मरने वाला हूँ
वो बताता है कि वह जल्द ही मर सकता है। एंड he kissed the happy prince on the lips and fell down dead at his feet. वह राजकुमार के होठों पर चूमता है और तभी वह उनके पैरों के पास गिरकर मर जाता है। At that moment, a curious crack sounded inside the statue, as if something had broken. The fact is that the leaden heart had snapped right in two. It certainly was a dreadfully hard frost. उसी पल में मूर्ति के कुछ टूटने की आवाज़ आती है। उसके नेतृत्व का दिल टूट गया है। Early the next morning, the mayor was walking in the square below in company with the town councillors. As they passed the column, he looked up at the statue. Dear me, how shabby the happy prince looks. अगली सुबह मेयर और नगर पार्षदों ने नोटिस किया कि उनके ध्यान में आया, उन्होंने देखा कि वह जो हैप्पी प्रिंस है, जो राजकुमार की मूर्ति है, वो बहुत जर्जर दिख रही है। How shabby indeed, cried the town councillors, who always agreed with the mayor, and they went up to look at it. The ruby has fallen out of his sword, his eyes are gone, and he is golden no longer, said the mayor. In fact, he is little better than a beggar. वह कहते हैं कि उसकी तलवार से उसका मणिक निकल चुका है, उनकी आंखें जा चुकी है, एंड वह अब वह सोने से लिपटे हुए नहीं रहे और उनकी मूर्ति भिखारी की तरह दिख रही है। Little better than a beggar, said the two councillors, and here is actually a dead bird at his feet, continued the mayor. दो पार्षद कहते हैं कि उनकी मूर्ति भिखारी से थोड़ी अच्छी लग रही है, एंड तभी मेयर कहते हैं कि ये देखो, यहाँ एक मरा हुआ पक्षी है इनके पैरों के पास। We must really issue a proclamation that birds are not to be allowed to die here, and the town clerk made a note of the suggestion. मेयर उस मृत पक्षी को देखकर ये घोषित करते हैं और नोट बनाते हैं कि पक्षियों को वहाँ मरने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। So they pulled down the statue of the happy prince. As he is no longer beautiful, he is no longer useful, said the art professor at the university. आर्ट प्रोफेसर बताते हैं कि राजकुमार की मूर्ति को नीचे ले जाया जाता है क्योंकि वह अब सुंदर नहीं बचा और सुंदरता के बिना मूर्ति अब उपयोगी नहीं है। Then they melted the statue in a furnace. What a strange thing, said the overseer of the workmen at the foundry. This broken lead heart will not melt in the furnace. We must throw it away. So they threw it on a dust heap where the dead swallow was also lying. राजकुमार की मूर्ति को एक भट्टी में पिघलाया जाता है, लेकिन टूटे हुए दिल को पिघलाया नहीं जाता, एंड तभी वह उस टूटे हुए दिल को धूल में फेंक देते हैं जहां वह मृत निकल पक्षी भी पड़ा हुआ है। Bring me the two most precious things in the city, said God to one of his angels, and the angel brought him the leaden heart and the dead bird. स्वर्ग में जो भगवान बैठे हुए हैं, वह अपने एक स्वर्गदूत से पूछते हैं कि मुझे दो सबसे कीमती चीज़ लाकर दो। तो वह उन्हें वह टूटा हुआ दिल और मृत पक्षी को लाते हैं। You have rightly chosen, said God, for in my garden of paradise this little bird shall sing forevermore, and in my city of gold the happy prince shall praise me. भगवान बहुत खुश होते हैं और वह कहते हैं कि यह छोटी चिड़िया हमेशा के लिए अपने स्वर्ग के बागीचे में गाएगी और अपने सोने के शहर में हैप्पी प्रिंस भगवान की प्रशंसा करेगा। यहीं ये चैप्टर समाप्त होता है, ख़त्म होता है। अब हम इसके क्वेश्चंस व आंसर्स करेंगे। हैप्पी प्रिंस की प्रतिमा का वर्णन करें। प्रतिमा एक ऊंचे स्तंभ पर शहर के ऊपर ऊंची खड़ी है। आंखों के लिए दो चमकीले नीलम के साथ बारीक सोने की पतली पत्तियां के साथ वह सब पर छा गया है।
उसकी तलवार की मुठ पर एक बड़ा लाल मणिक चमकता था। थैंक यू।